हाय फ्रेंड, मैं आप लोग के लिए एक बार फिर से वीडियो बना रहा हूँ। आप लोगों को प्रॉब्लम थी, जैसे कि कुछ लोग फ़ोन आ रहे हैं, सर मेरा बेस नहीं मजबूत है, मतलब कीबोर्ड मेरा सही चल नहीं रहा है, कैसे चलाऊँ, मेरा लर्निंग नहीं सही है। तो उसका भी तरीका मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। जैसे भी लोगों को प्रॉब्लम चल रही है तो मैं आपको अपने ऑनलाइन मतलब जैसे आपको मैं अपना खुद प्रैक्टिकल करके आपको दिखा रहा हूँ कि आप लोगों को जो प्रॉब्लम है मैं उसको सही करा दे रहा हूँ। और सारी वीडियो तो मैंने बनाई दी, धीरे धीरे आप लोग को सब कुछ मिलता रहेगा मेरी तरफ से, सारी चीज़ें जानकारी वीडियो के माध्यम से। ठीक है, तो मैं आप लोगों को आज तरीका बताने वाला हूँ कि कैसे बैठ के टाइपिंग किया जाता है। और वैसे मुझे आप एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, आप देख के करिएगा। ठीक है, देखिएगा। जैसे मेरा ये सिस्टम यहाँ मेरे सामने है, देखिएगा। ये मेरा सिस्टम ये मतलब मॉनिटर मेरे सामने है, कीबोर्ड मेरा यहाँ रखा है। कीबोर्ड हमेशा यहाँ एकदम रहता है। जैसे आपका ये डेस्कटॉप है, ये मतलब आपका मेज है जैसे रखा है, तो ये यहाँ पे एकदम सटा रहना चाहिए, ना कि ऐसे इधर टेढ़ा ना इधर, बस एकदम सीधे ऐसे। हमारी 10 उंगली है, 10 उंगलियाँ। इस अंगूठे का, दाहिने हाथ अंगूठे का कोई काम नहीं, बाएं हाथ अंगूठे से स्पेस होता है। स्पेस ये है सीधा। और हम बैठेंगे स्ट्रेट बैठ गए हैं एकदम। देखिए हमारे चेयर सटी नहीं, एकदम स्ट्रेट बैठ गया है। पैर हमारा एकदम सीधे स्ट्रेट है, 90 डिग्री कोण बनाना है ऐसे। और हमेशा जब भी आप ये उंगली बता रहे लोग ऐसे करते हैं, ये देख रहे हैं ना, दिख रहा है, ये उंगली को ऐसे करते हैं, ऐसे ऐसे नहीं करना। ये उंगली ऐसे उठती है। जैसे हमने चलाया, हम जैसे हमने किया ASDFG, देखिए मेरी उंगली उठ गई है। स्पेस, सेमीकोलन, LKJH स्पेस। दूसरा स्टेप QWERT स्पेस POIUY स्पेस ZXCVB स्पेस / फुल स्टॉप कॉमा MN स्पेस। देखिए उंगली मेरी उसे रुक जा रही है, देखिए ये POIUY। देखिए कि ऊपर वाली प्रॉब्लम होती होगी आपको, ये देखिए कि हम कैसे चला के दिखा रहे हैं। ये Z, फिर ऊपर नीचे, ऊपर गया XCYB स्पेस / फुल स्टॉप कॉमा MN स्पेस। देखिए ऊपर जा रहा है QWERT स्पेस POIUY स्पेस। दिख रहा होगा आप लोगों को क्लियरिटी। इसके बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, बहुत लोग को शिफ्ट नहीं दबाने वाला। शिफ्ट का भी प्रयोग बता देता हूँ। शिफ्ट हमारी 10 उंगलियाँ हैं, देख रहे हैं। ये दो जो उंगली किनारे वाली छोटी वाली, इससे दोनों से शिफ्ट दबता है। ये शिफ्ट दबाने का तरीका देखिए। जब हम इधर शिफ्ट दबाएंगे, इधर वाली शिफ्ट दबाएंगे, दाहिने हाथ का जो उंगली है, दाहिने हाथ का जो छोटी वाली उंगली है, तो उससे अगर शिफ्ट दबाएंगे तो हमने बाएं हाथ में जितनी उंगली चलती है बाएं हाथ का उधर वाला चलेगी। और इधर शिफ्ट दबाएंगे, दाहिने हाथ की शिफ्ट दबाएंगे तो बाएं हाथ का शिफ्ट दबाएंगे तो दाहिने हाथ की जितनी की है वो चलेंगी। चलाने का तरीका क्या है? शिफ्ट दबाया, ए दबाया स्लो मोशन में, ए, फिर अपनी जगह वापस आ जाएंगे उसी ASDFG सेमीकोलन LKJ पे। ठीक है, फिर उसके बाद शिफ्ट बी अपनी जगह चला गया, शिफ्ट सी, शिफ्ट डी, E, F, G। अब देखिए मेरा H आया, तो इधर शिफ्ट दबाएंगे, आपका बाएं साइड का शिफ्ट दबेगा और दाहिने साइड का H। इधर देखिए I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z। ये देखिए मैंने शिफ्ट दबा के बताया। उसके बाद हमारी यहाँ पे ये देखिए, इसमें देखिए हमारे कीबोर्ड में ये दो यहाँ पे हमारी ये की दो है, ये इधर वाली, इसको हमें शिफ्ट दबा के भी नहीं बताया। तो ये जो इतनी ये दो की हैं, ये 4 इधर ऊपर वाले दो नीचे वाले। ठीक है, ये जो की है इसको भी इसी उंगली से शिफ्ट दबाया था। शिफ्ट इसे उस कोष्टक बोलते हैं, कोष्टक, दोनों कोष्टक ना, ये डबल इन्वर्टेड कामा और ये क्वेश्चन मार्क,
शिफ्ट दबा के मैंने बता दिया। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो एक बार मैं फिर से बता दूंगा, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं मुझसे। और भाई देखिए, आप लोग जो भी लोग यहाँ पे मेरे को फ़ोन और मैसेज करते हैं, मैं तो सब कुछ आपको बताने के तैयार हूँ। मतलब हमारा जो यहाँ पे आप लोग को मैं इतना बता ही दे रहा हूँ, ग्रुप हमारा जो है ऐसे ज्वाइन नहीं होता उसमें। वो जो यहाँ के बच्चे होते हैं उनको, उन्हीं के लिए है। और आपका और कोई प्रॉब्लम है आपको बता सकता हूँ ऐसे। और मैटर आपको चाहिए रहता है तो मैटर आपको प्रोवाइड, आप फ़ोन करके मुझसे पूछ सकते हैं मैटर कैसे मिलेगा कैसे नहीं मिलेगा, ठीक है। तो मैटर मैं ऐसे व्हाट्सएप पे हाय हेलो करके नहीं भेज, आप भेजेंगे मैसेज करेंगे तो मेरा वैसे का रिप्लाई नहीं करता जल्दी से। आप मेरे पास एक बार फ़ोन करेंगे, फ़ोन करने का टाइम मेरा है। अगर आप फ़ोन करेंगे मेरे पास 11 से 1 के बीच में, 11 से 12, 12 से 1, ये 2 घंटे के बीच में आप फ़ोन कर सकते हैं। उसके बाद फ़ोन रिसीव नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए मैं अभी क्लास मेरी चलती रहती है तो डिस्टर्ब हो जाता है। तो आप लोगों को मैं बता दूँ, दिन में ही कॉल करें, जो भी समस्या हो आप पूछ लें, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। जो भी है समस्या आप मुझे ज़रूर बताएं, मैं उसका समाधान आपके पास है मैं कर दूंगा आपका। और आज मैंने ये चीज़ बता दी आपके लिए, मतलब कि आपको जो प्रॉब्लम है कीबोर्ड में। और इसके बाद जो ऊपर वाली की है इसका भी यूज है। उंगलियां जो होती हैं ऊपर वाली जो की हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 डैश प्लस जो भी है इतना, आप इसका भी प्रैक्टिस करने के लिए भी इसका भी तरीका है, इसका भी मतलब उंगली चलाने का तरीका है। और इसको अगर बहुत लोग कहते हैं कि इसको ऐसे कर लो, ऐसे नहीं किया जाता इसको भी, इसका भी प्रैक्टिस करने का मतलब आप ट्रिक है। मतलब आप इसको मतलब बता दिया जाए, ये देखिए कैसे मैं चला रहा हूँ, देखिए ऊपर वाला भी, ये इसको ऊपर वाली की को देख के ही दबाया जाता है, और जो बिना देखे भी कर सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए ठीक है, मैं आज के लिए इतना ही। अगला वीडियो मैं आपको फिर से बना के दूंगा। कोई प्रॉब्लम होगी, कोई बताएगा मुझे ऐसी ऐसी दिक्कत है तो मैं उस आधार पर मैं वीडियो बना के आपको दे दूंगा।